वेलकम टू आरपीआर एजुकेशन। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे कार्यपालक सहायक की जो किशनगंज जिले के लिए आप लोगों ने ऑनलाइन आवेदन किए थे, तो आज जो है टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको आमंत्रित कर दिया गया है। चलिए जान लेते हैं कैसे आप लोग डाउनलोड करेंगे टाइपिंग टेस्ट की जो पीडीएफ है वो, और पूरी जानकारी कैसे जानेंगे। सबसे पहले इस वेबसाइट में आप जाए, आप लोग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और पीडीएफ का लिंक भी आपको मिल जाएगा वहाँ पर ही। जैसे आएंगे सबसे पहले यहाँ पे न्यूज़ एंड अपडेट पे देख लेंगे। यहाँ पे फर्स्ट वाली कमेंट पे जो है शेड्यूल्स ऑफ टाइपिंग टेस्ट फॉर एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट, इसको आपको क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे 9 MB की ये दो पीडीएफ है दोस्तों, इसको आपको डाउनलोड करने हैं और आप लोग जाके डिस्क्रिप्शन भी डाउनलोड कर पाएंगे। बस इतना ही आपको जानकारी देना था, अलर्ट करना था। और दोस्तों आपके मोबाइल में भी देखिएगा आप लोग का मैसेज आया हुआ है, चेक कर लीजिएगा और पूरी जानकारी यहाँ पे आपको इस पीडीएफ में मिल जाएगी। तो आप लोग जानकारी ले लीजिएगा। बस आप लोग को मैं अपडेट करने वाला था तो फिर अपडेट कर दिया। इसकी पूरी जानकारी की वीडियो इस वीडियो के बाद ही अपलोड हो जाएगी। तब तक के लिए आप लोग वेट कर लीजिए। जो आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेश्चन कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं और एक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।